السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وكريمنا وشفيعنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله على النبي وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته أجمعين فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون وقال النبي صلى الله عليه وسلم ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللہ تعالیٰ نے جمعہ کی مبارک گھڑیوں میں اپنے پاک بارگاہ میں حاضری کی توفیق عطا فرمائی دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ہماری اس حاضری کو قبول فرمائے اور ان گھڑیوں کو ہمارے لیے مقبولیت کی اور قبولیت کی گھڑیاں بنا دے اور مسجد کے باہر قدم رکھنے سے پہلے پہلے اللہ ہم تمام کو اپنے نیک بندوں میں شامل کر لے۔ اس وقت ہمارے ملک ہندوستان میں مسلمانوں کی طرف سے، مسلمان بچیوں کی طرف سے کچھ ایسی خبریں آ رہی ہیں کہ کلیجہ منہ کو آتا ہے اور آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں اور بدن میں راشہ تاری ہو جاتا ہے۔ مسلمان بچیاں اپنے دین ایمان کا سودا کر رہی ہیں اور مسلمان بچیاں غیر مسلم بچوں کے ساتھ میں شادیاں کر رہی ہیں اور ان کے ساتھ زندگیاں گزار رہی ہیں۔ ابھی کچھ دن پہلے ہم حیدرآباد گئے تھے، حیدرآباد میں ایک مقام پہ ہم پہنچے تو وہاں لوگوں نے بتایا یہ صاحب ہیں اور بیدر میں رہتے ہیں، تو دو ماں باپ ہمارے پاس آئے اور آ کے کہنے لگے یہ ہماری بچی ہے، ہم دھارواڑ کے رہنے والے اور دھارواڑ سے یہاں آئے ہوئے ہیں اور یہ ہماری بچی ہے، غیر مسلم بچے کے ساتھ شادی کرنا چاہتی ہے، اللہ کے لیے ہماری اس بچی کو آپ سمجھائیے اور اسے بتائیے اور کسی طرح اس کو دین اسلام پہ باقی رکھیے اور قائم رکھیے اور اس کو سمجھائیے کہ ہماری عزت خاک میں نہ ملائے، ہمیں شرمندہ نہ کرے اور یہ معاشرے پہ داغ نہ لگائے۔ وہ بچی کے ماں باپ کی حالت رو رو کے غیر ہو گئی تھی، ماں باپ بوڑھے تھے، ایک بھائی ساتھ میں تھا، بھائی ہاتھ جوڑ کے کہہ رہا تھا یہ میری بہن ہے، غیر مسلم بچے کے ساتھ شادی کرنا چاہتی ہے، آپ اسے سمجھائیے اور اس کو منائیے، ہم اس کو یہاں لے کے آئے تاکہ وہ اس بچے کے ساتھ تعلق توڑ دے۔ لیکن پورے راستے بھر وہ یہی کہتی تھی کہ میں شادی کروں گی تو اسی کے ساتھ شادی کروں گی، اگر آپ مجھے قتل کریں گے تو قتل کر دو، میرے ٹکڑے کر دو، میں اسی بچی کے ساتھ اسی لڑکے کے ساتھ نکاح کروں گی۔ اس کو ہمارے پاس لایا گیا، ہم نے اس بہن کو بہت سمجھایا، اسے کہا دیکھو اپنے ماں باپ کی صورت تو دیکھو، ان کی حالت تو دیکھو، تمہارے لیے کتنا پریشان ہے، ان کے راتوں کی نیند اڑ گئی ہے۔ تو بچی کہنے لگی مجھے اس بچے سے تعلق ہو گیا ہے اور میں نے اس سے وعدہ کیا ہے اور میں اسی سے شادی کروں گی۔ تو میں نے کہا تم اسلام پہ باقی نہیں رہو گی؟ تو کہنے لگی وہ اس دھرم پہ رہے، مذہب پہ رہے، میں تو مسلمان رہوں گی، میں نماز پڑھوں گی، میں اللہ کے بارگاہ میں ہاتھ پھیلاؤں گی، میں سجدہ کروں گی۔ تو میں نے اسے کہا تمہاری شادی نہیں ہوگی، وہ زنا ہوگا، وہ حرام ہوگا۔ تو کہنے لگی میرا اللہ جانتا ہے، میں جانتی ہوں، میرا اللہ جانتا ہے، مجھے میرے اللہ کے حوالے کرو، آپ مجھے سمجھانے کی کوشش مت کرو۔ پھر اس بچی کو سمجھایا گیا، بہت دیر تک اس کے سامنے آنسو بہائے گئے، اس کے ماں باپ بھی روتے رہے، اس کا بھائی بھی روتا رہا۔ اے ایک واقعہ نہیں ہے پورے ہندوستان میں، ہندوستان کے چپے چپے سے ایسی خبریں آ رہی ہیں، مسلمان بچیاں غیر مسلم بچوں کے ساتھ شادیاں کر رہی ہیں۔ دعا کیجیے اللہ تعالیٰ اس بچی کو ہدایت عطا فرمائے، اللہ اس کے ماں باپ کو خوشیاں عطا فرمائے۔ میں نے کہا یہ ماں تمہاری جس نے 9 مہینے پیٹ میں رکھا، خون کو دودھ بنا کے پلایا، یہ ماں تمہاری جو راتوں میں تمہارے لیے جاگتی رہی، جس نے جان ہتھیلی میں رکھ کے تمہیں جنم دیا، آج ماں باپ کے خلاف تم جا رہی ہو،
और ये बाप तुम्हारा तुम्हारे लिए कमाता रहा, इसकी कमर झुक गई तुम्हारे लिए, इसके बाल सफ़ेद हो गए तुम्हारे लिए, आज तुमको अपने माँ बाप का दर्द नहीं है। तो कहने लगी, माँ बाप का काम है पैदा करना है और माँ बाप का काम खिलाना है और बड़े होने के बाद हमारी जिम्मेदारी है। उस लड़की का जवाब था, माँ बाप का काम पैदा करना और बड़ा करने के बाद, बड़े होने के बाद हमारी जिम्मेदारी ज़िंदगी को चूज़ करना और ज़िंदगी को चॉइस करना और ज़िंदगी के किस रास्ते पे चलना हमारी ज़िम्मेदारी, माँ बाप की ज़िम्मेदारी नहीं है। थोड़े दिनों की मोहब्बत की वजह से लड़कियाँ माँ बाप को जलील कर रही हैं और माँ बाप के दर्द को नहीं समझ रही हैं और दीन इस्लाम को छोड़ के गैरों के पास जा रही हैं। ये बहुत ज़्यादा अफसोस और गैरत की बात है, बहुत ज़्यादा इंतहाई गैरत और अफसोस की बात है। लम्हे फ़िक्र है मुसलमानों के लिए, हिंदुस्तान के कोने कोने से और चप्पे चप्पे से ये खबरें आ रही हैं, चप्पे चप्पे से ये खबरें आ रही हैं। मेरे भाइयों, इस वक्त करने का काम ये है, अल्लाह ताला ने आपको लड़की दिया है, लड़की तो लड़की की अच्छी तरबियत कीजिए, उसकी अच्छी परवरिश कीजिए, उसको अपनी निगरानी में रखिए। मखलूत तालीम मत दीजिए, उसको लड़कों के साथ बात करने की इजाज़त मत दो, उसके हाथ में स्मार्टफोन मत दो, ऐसे कॉलेजों में एडमिशन मत दिलाओ जहां गैर मुस्लिम रहते हैं, या ऐसे कॉलेजों में एडमिशन मत दिलाओ जो गैर मुस्लिमों का कॉलेज है और मैनेजमेंट गैर मुस्लिमों का है। ऐसे स्कूलों में एडमिशन मत दिलाइए जहां बुरक़े की पाबंदी नहीं है, जहां बेहयाई सिखाई जाती है, ऐसे स्कूलों में अपनी बच्चियों को एडमिशन मत दिलाइए। अभी टेंथ का रिज़ल्ट आया, SSC का रिज़ल्ट आया, माँ बाप हैरान हैं अपने बच्चियों को कौन से स्कूलों में डालें। आपसे हाथ जोड़ के गुजारिश है, आप स्कूल कायम कीजिए, मुसलमान अपना स्कूल खुद कायम करें, मुसलमान ऐसे स्कूलों में बच्चियों को एडमिशन दिलाएं जहां दीनी तालीम है, जहां दीनी तरबियत है, और जहां दीनी तालीम तरबियत नहीं है, जहां को एजुकेशन है, को एजुकेशन जहर है बच्चियों के लिए। स्मार्टफोन मत दिलाइए, उनके नोटबुक आप चेक कीजिए, ऐसे कॉलेजों में भेजिए जो मुस्लिम, जहां मुस्लिम मैनेजमेंट है और मुसलमानों की निगरानी में और उलमा की निगरानी में कॉलेज चल रहा है, ऐसे कॉलेजों में अपनी बच्चियों का एडमिशन दिलाइए। याद रखें, बच्चियों को जाहिल रखना बेहतर है बेहया बनने से, बच्चों को बच्चियों को जाहिल रखना बेहतर है बेहया बनने से। और डिग्रियां लेके क्या करेंगी आप, अपने बच्चियों को अखलाक की डिग्री दीजिए, इताअत की डिग्री दीजिए, अल्लाह रसूल के मोहब्बत की डिग्री दीजिए। आप अपने बच्चियों को आलिमा बनाइए, कुरान हदीस पढ़ाइए, वो कुरान पढ़ेगी हदीस पढ़ेगी, उसके ज़िंदगी में तकवा आएगा, खुदा का खौफ आएगा, उसकी बुनियाद मजबूत होगी, उसके ईमान में जलजला नहीं आएगा और उसके कदम बिछलेंगे नहीं और फिसलेंगे नहीं। आप अपने बच्चियों को ईमान और हया की तालीम दीजिए, बच्चियों को डिग्रियां दिलाने से बेहतर है आप उसे कुरान हदीस की तालीम दीजिए। बच्चियों को बताइए ईमान किस कदर ज़रूरी है और ईमान की दौलत कितनी बड़ी दौलत है और ईमान की नेमत कितनी बड़ी नेमत है। दुनिया आखिरत की सबसे बड़ी नेमत वो ईमान की नेमत है, ईमान से बड़ी कोई नेमत नहीं है। कुरान पढ़ो, पौन कुरान में 75% कुरान में अल्लाह ताला ने ईमान का जिक्र किया, बार बार कहा अपने ईमान को बचाओ, ईमान को बनाओ, ईमान को बाकी रखो, ईमान के साथ दुनिया से चले जाओ। हुजूर ने फरमाया खातिमे का एतबार होता है, कोई आदमी ज़िंदगी ईमान पे गुजार दे, खातिमा उसका कुफ्र पे हो जाए तो उसे जहन्नम में डाल दिया जाएगा, और कोई आदमी काफिराना ज़िंदगी गुजारे, मरते मरते मोमिन हो जाए, मुसलमान हो जाए, तो अल्लाह ताला उसे जन्नत में दाखिल करेंगे, खातिमे का एतबार होगा। अपने बच्चियों को बताओ ईमान को बाकी रखना किस कदर ज़रूरी है, ये माँ बाप की जिम्मेदारी है। सिर्फ एडमिशन करा देना, अच्छे खाने खिला देना, ईद पे नए कपड़े पहना देना, ये माँ बाप की जिम्मेदारी नहीं है। बच्ची की हर ख्वाहिश पूरी करना माँ बाप की जिम्मेदारी नहीं है। अच्छे घर, अच्छा घर बना के देना माँ बाप की जिम्मेदारी नहीं है। बच्ची को जेवर बना के देना माँ बाप की जिम्मेदारी नहीं है। बड़ी जिम्मेदारी है कि आप अपने बच्चों के दीन ईमान की फिक्र कीजिए, ख़ास तौर से बच्चियों के दीन व ईमान की फिक्र कीजिए, लम्हा लम्हा उनके दीन व ईमान की फिक्र कीजिए। दुआ के लिए हाथ उठे तो सिर्फ दुनिया मत मांगो, अच्छी गाड़ी मत मांगो, अच्छा घर मत मांगो, अच्छा खाना मत मांगो, दुआ के लिए हाथ उठाओ तो उस दुआ में अपनी बच्चियों के ईमान की इस्तेकामत की दुआ मांगो। दुआ करो, या अल्लाह आपने मुझे बच्ची दिया है, बेटी दिया है, आपने मुझे बेटी जैसी नेमत से नवाजा है, ऐ परवरदिगार मेरे बेटी की दीन ईमान की हिफाजत करना और सलामती के साथ, दीन ईमान की सलामती के साथ उसका खात्मा फरमाना। बच्चियों के दीन ईमान की फिक्र कीजिए,
ईमान से बड़ी कोई दौलत नहीं। सूरह बकरा में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने फरमाया वमिनकुम मन यर्तदी अन दीनिही, जो दीन से मुर्तद होगा, इस्लाम छोड़ेगा, इस्लाम छोड़ेगा, अल्लाह को छोड़ेगा, खुदा के अलावा दूसरे के साथ शिर्क करेगा, कुफ्र करेगा, ईमान से हाथ धो बैठेगा, मन यर्तदी अन दीनिकुम, जो दीन से मुर्तद हो जाएगा और वो मर जाएगा, कुफ्र में मरेगा, कुफ्र पे, शिर्क पे मरेगा, उसकी मौत कुफ्र पे आएगी। अल्लाह फरमा रहे हैं दुनिया में भी उसके लिए खसारा है, आखिरत में भी खसारा है, वो हमेशा हमेशा की जहन्नम में होगा। जिसका खात्मा कुफ्र पे हो, गैर ईमानी की हालत में मौत आ जाए, उसका ठिकाना जहन्नम है। दुनिया भी उसके लिए तंग है, आखिरत में भी उसके लिए नुकसान है, और अल्लाह हमेशा की जहन्नम में उसे डालेंगे। उसको जहन्नम से नहीं निकाला जाएगा, जहन्नम से उनको निकाला जाएगा जो मोमिन थे, उनके अमाल सही नहीं थे, अमाल में ख़राबी थी, लेकिन थे मोमिन, मुसलमान थे, तो उनको जहन्नम से निकाला जाएगा और बड़ी मुद्दत के बाद फिर उनको जन्नत में डाला जाएगा। कुरान के 14वें पारे में अल्लाह फरमा रहे रुबमा यवद्दुल लदीना कफरू लव कानू मुस्लिमीन, सुनो, जो लोग मुसलमान थे उनको जहन्नम से निकाला जाएगा, उनके अमाल की सज़ा भुगतने के बाद, तो काफिर तमन्ना करेंगे, वो जिनकी मौत कुफ्र पे हुई वो तमन्ना करेंगे काश हम भी एक मर्तबा कलमा पढ़ लेते, हम भी कलमे के साथ दुनिया से चले जाते और रुख्सत हो जाते, हम भी कलमे के साथ दुनिया से रुख्सत हो जाते, तो आज हम भी जहन्नम से निकाले जाते, हमारा ठिकाना भी जन्नत बन जाता, तमन्ना करेंगे। फरमाया जिसकी मौत कुफ्र पे आ जाए उसका ठिकाना जहन्नम के अलावा और कुछ नहीं हो सकता। ईमान बड़ी नेमत है। अल्लाह ने कुरान में फरमाया इन्नल लदीना कालू रब्बुनल्लाह, जिन लोगों ने कहा अल्लाह रब है, पालनहार है, खुदा रोजी देता है, अल्लाह को एक मानने वाले लोग, इन्नल लदीना कालू रब्बुनल्लाह थुम्मा इस्तकामू, अल्लाह को एक मानने के बाद वो उसी पे मुस्तकीम रहे, इस्तकामत के साथ ज़िंदगी गुजारते रहे, अपनी बात से हटे नहीं, इन्नल लदीना कालू रब्बुनल्लाह थुम्मा इस्तकामू, उनकी मौत ईमान पे आई, ईमान पे जिंदा रहे, ईमान पे मौत आई, तो अल्लाह उन पे रहमत नाजिल करेंगे। ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, मलाइका उन पे रहमत नाजिल करेंगे, अल्लाह उनको जन्नत में दाखिल करेंगे। ईमान सबसे बड़ी दौलत है, दुनिया जाए जाए ईमान न जाए। एक वक्त वो था मुसलमानों में इस कदर गैरत थी और मुसलमानों में इस कदर हया थी और मुसलमानों में दीन पे इस कदर मजबूती थी, दीन और ईमान पे जान दे देते थे, ईमान नहीं देते थे। आज एक गैर लड़के की मोहब्बत में, वो माँ बाप जो हमारे पास आए थे कह रहे थे लड़का निचली जात का लड़का है, चमार लड़का है, और हमारी लड़की उसके साथ शादी करना चाहती है और अपने दीन ईमान का सौदा करना चाहती है, चमार लड़का है, चार दिन की मोहब्बत की वजह से अपने दीन और ईमान का सौदा कर रहे हैं। ईमान सबसे बड़ी नेमत है, सहाबा जान गए थे ईमान से बड़ी कोई नेमत नहीं है। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला को, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला को मक्का की गलियों में घसीटा जाता था, हज़रत बिलाल को आग के अंगारों पर लिटाया जाता था, आग के अंगारों पर लिटाया जाता था, जिस पे गुजरती थी उसे पता चलता था, हमें नहीं मालूम हज़रत बिलाल आग के अंगारों पर लेटते होंगे क्या गुजरती होगी हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला पे। पत्थर की भारी चट्टान हज़रत बिलाल के सीने पर रख देते थे, हज़रत बिलाल का दम घुटने लगता था और ऐसा महसूस होता था हज़रत बिलाल अब दुनिया से रुख्सत होंगे। आखिरी लम्हे में हज़रत बिलाल से कहा जाता था, बिलाल कहो अब तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को तुम छोड़ रहे हो, बिलाल कहो अब तुम हमारे दीन में आ रहे हो। तो हज़रत बिलाल उस तकलीफ़ में, गशी की हालत में आसमान की तरफ इशारा करते थे और यूँ कहते थे अहद अहद, अब भी मैं कहता हूँ अल्लाह एक है, अल्लाह एक, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं। पत्थर की चट्टान सीने पर रखी जाती है, घसीटा जाता है मक्का की गलियों में, और कैसा ईमान था, पहाड़ों से ज़्यादा मजबूत, कहते थे अहद अहद अल्लाह एक है, अल्लाह एक। ज़ुबैर इब्नुल अवाम रज़ी अल्लाह तआला हूँ 8 साल के थे, 8 साल, 8 साल क्या उम्र होती, 8 साल के बच्चे की क्या उम्र होती, 8 साल उम्र थी ज़ुबैर इब्नुल अवाम की, मुसलमान हुए, कलमा पढ़ लिया, कुफ्र के माहौल में, शिर्क के माहौल में, हज़रत ज़ुबैर इब्नुल अवाम में कलमा पढ़ा कुफ्र के और शिर्क के माहौल में, हर तरफ कुफ्र का बोलबाला था, तशद्दुद था, काफिर लोग मारते थे, इस्लाम लाने पर जदोकोब करते थे, इस्लाम लाने पर सख्त सजाएँ दी जाती थी,
8 साल का बच्चा देख रहा था मुसलमानों को सजाएं दी जा रही हैं, मुसलमानों को आग के अंगारों पे लिटाया जा रहा, मुसलमानों को बकरों की तरह ज़बह किया जा रहा, मुसलमानों के हाथ पैर काटे जा रहे हैं, मुसलमानों को ज़िंदा जलाया जा रहा। ज़ुहैर इब्न अल-अवाम 8 साल के थे, मुसलमान हो गए। उनके बाप ने कहा इस्लाम छोड़ो, तो 8 साल के बच्चे ने क्या जवाब दिया? ये 8 साल के बच्चे का वाकिया क़ियामत तक के मुसलमानों के लिए नसीहत, और इस वाकिए में इबरत है। ज़ुबैर इब्न अल-अवाम का इस्लाम नमूना है हमारे लिए नमूना। हज़रत ज़ुबैर इब्न अल-अवाम ने फरमाया मैं सब कुछ छोड़ सकता हूँ, इस्लाम नहीं छोड़ सकता। बाप ने कहा इस्लाम छोड़ो, तुम्हारी उम्र क्या है? कहा इस उम्र में मुझे समझ में आया इस्लाम क्या है, ईमान क्या है। बाप ने कहा इस्लाम छोड़ो वरना तुम्हें तकलीफ़ दी जाएगी। कहा मेरा रुआ रुआ काट दो, मुझे बर्दाश्त है लेकिन मैं इस्लाम नहीं छोड़ सकता। रसूलुल्लाह का दामन एक मरतबा हाथ में आ चुका है, अब वो हाथ से नहीं जा सकता। इस्लाम का नशा मैंने पी लिया है, अब वो नशा उतर नहीं सकता, अब मैं इस्लाम नहीं छोड़ सकता। ज़ुबैर इब्न अल-अवाम से बाप ने तीसरी मरतबा कहा देखो तुम्हें सख्त सजाएँ दी जाएंगी। हज़रत ज़ुबैर इब्न अल-अवाम ने कहा जो चाहे कर लो, तुम्हारे बस में जो है वो कर लो, मैं इस्लाम नहीं छोड़ सकता। बाप ने ज़ुबैर इब्न अल-अवाम को चटाई में लपेटा, एक चटाई में बाप ने, सगे बाप ने चटाई में लपेटा। नीचे से आग लगा दी गई, अंदर धुआं छोड़ दिया गया। हज़रत ज़ुबैर इब्न अल-अवाम का दम घुटने लगा, आग जलने लगी और आग उन तक पहुँची। और बाप ने फिर चटाई से बाहर निकाला और निकाल के कहा अब तो इस्लाम छोड़ दो, अब तो रसूलुल्लाह का दामन छोड़ दो, उनका साथ छोड़ दो, अब तो ईमान छोड़ दो, अब तो कहो हम तुम्हारे दीन में आ गए। तो ज़ुबैर इब्न अल-अवाम ने कहा अभी तो तुमने मैं आग आग से जलाया नहीं, आग मेरे करीब तक पहुँचाई, अभी तो तुमने धुआं दिया है और मेरा दम घुटने लगा है। अगर तुम मुझे आग में जला के मार दोगे तब भी मैं इस्लाम नहीं छोड़ सकता, ईमान नहीं छोड़ सकता। 8 साल के बच्चे को पता था ईमान कितनी बड़ी नेमत है और ईमान कितनी बड़ी दौलत है। बच्चियाँ माँ बाप के घर में पल के बड़ी हो रही हैं, बाप मुसलमान माँ मुसलमान। वो बच्चियाँ पैदा होते ही जिनके दाहिने कान में अजान दे दी जा रही और बाएं कान में कामत के बोल बोले जा रहे, 18-20 साल की होने के बाद, कॉलेज में एडमिशन करने के बाद माँ बाप ये सोच रहे मेरी बच्ची पढ़ेगी और नाम रोशन करेगी, और फिर एक लड़के से ताल्लुक हो जाता है और 4 दिन की मोहब्बत में वो ईमान छोड़ देती है। और वहाँ 8 साल का बच्चा ईमान नहीं छोड़ रहा, क्यों? कह रहा मैं ईमान नहीं छोड़ सकता, इस्लाम नहीं छोड़ सकता। खालिद बिन सईद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, खालिद बिन सईद मुसलमान हुए, खालिद बिन सईद, उनको तकलीफ़ दी जाती, उनको मारा जाता। आप सुनेंगे आपके बदन में राशादारी होगा, आपका कलेजा मुंह को आएगा। खालिद बिन सईद, खालिद बिन सईद मुसलमान हुए तो उनके बाप ने उनको मारा, कोड़े से मारता था बाप, कोड़े से, कि कोड़ा कोड़ा किसको कहते हैं? अब तो कोड़ा नहीं रहा, कोड़ा चमड़े का होता है, चमड़े का बनाया जाता, जिसकी पीठ पे कोड़ा पड़ता था वो कोड़ा पीठ की छाल लेके निकलता था, पीठ का चमड़ा लेके निकलता था, खून का फव्वारा निकलता था। खालिद बिन सईद का बाप पहले पीठ पे मारता था, पीठ लहूलहान हो गई और पूरी पीठ खून आलूद हो गई और खून रिसने लगा और टपकने लगा पूरी पीठ से। बाप को रहम नहीं आया, पूछा इस्लाम छोड़ोगे? तो खालिद बिन सईद ने कहा मैं इस्लाम नहीं छोड़ सकता। फिर बाप को गुस्सा आया, उसी कोड़े से सर पे मारने लगा, सर पे मारने लगा, पूरे जिस्म का नाजुक हिस्सा वो दिमाग होता है और दिमाग सर में होता है। आप देखें कितने लोगों को सर पे मार लगता है तो वो कोमा में चले जाते हैं, ज़िंदगी और मौत के बीच में झूलने लगते हैं। इसलिए पुलिस वाले ट्रैफिक वाले यूँ कहते हैं हेलमेट पहन के निकलो, बदन पे कहीं भी मार लगेगा तो आप सेहत याब हो सकते हैं, बदन पे मार लगेगा उसकी सर्जरी की जा सकती है, ऑपरेशन किया जा सकता है। दिमाग में मार लगने के बाद आदमी मर जाता है, पूरे जिस्म का नाजुक हिस्सा अल्लाह ताला ने सर में रखा है दिमाग को। खालिद बिन सईद का बाप सर पे कोड़े से मारता था, और किस कदर ज़ोर से मारता था, जब मारता था तो कोड़े से बाल निकल जाते थे उनके सर से और सर फटने लगता था, उनको घसी आती थी और बेहोश हो जाते थे, सर पे मार लगता था बेहोश हो जाते थे, सर फट गया, खून निकला, पूरे सर से खून निकलने लगा। बेरहम बाप को रहम नहीं आया, उस जालिम बाप ने कहा बताओ ईमान छोड़ोगे? तो खालिद बिन सईद कहते नहीं छोड़ूंगा। फिर बाप मारता और इतना मारता बेहोश हो जाते, मारते मारते बाप थक जाता, मार खाते खाते खालिद बिन सईद नहीं थकते थे, यूँ कहते थे तू मारता थकेगा, मैं मार खाते नहीं थकूँगा, ये नशा है इस्लाम का,
पीने के बाद कम नहीं होता और सर चढ़ने के बाद उतरता नहीं। दुनिया का हर नशा उतर सकता है, इस्लाम का नशा नहीं उतर सकता। खालिद इब्ने सईद को बाप मारता। और याद रखें, दुनिया का सबसे सच्चा दीन वो इस्लाम है। मुसलमान भाइयों, आप ये बात दिल की तख्ती पे नोट करो, अपनी बच्चियों को सामने बिठा के ये बाप ये सबक पढ़ाओ और अपने बच्चियों को ये बताओ, सबसे सच्चा मज़हब दुनिया का इस्लाम है। इस्लाम के अलावा कोई मज़हब दुनिया में सच्चा नहीं है। हर मज़हब ख़त्म हो गया है, हर मज़हब ख़त्म हो गया। इस्लाम क़ियामत तक के लिए है, क़ियामत तक बाकी रहेगा। इस्लाम ख़त्म करने वाले ख़त्म होंगे, इस्लाम ख़त्म नहीं होगा। अपने बच्चियों को ये बात बताएं और ये बताएं, इस्लाम ने जो हुकूक़ औरत को दिए हैं दूसरे किसी मज़हब ने नहीं दिया। इस्लाम ने औरत को जो हुकूक़ दिए हैं वो दूसरे किसी मज़हब ने नहीं दिया। एक लड़की गैर मुस्लिम लड़के के साथ उसने शादी किया, उससे पूछा गया आपने अपना इस्लाम क्यों छोड़ा, तो कहने लगी इस्लाम में औरतों को कोई हक नहीं दिया गया। यहाँ औरतों के नाम की पूजा होती है, सीता के नाम की पूजा होती है और औरतों के नाम की पूजा होती है, इसलिए मैंने दीन इस्लाम छोड़ा और गैर मज़हब इख्तियार किया। अपने बच्चियों को समझाओ, उनको बताओ, इस्लाम ने जो हक दिया है दूसरे किसी मज़हब ने वो हक नहीं दिया। माँ माँ के बारे में कहा गया, तुम्हारी जन्नत माँ के कदमों के नीचे। फरमाया बेटी को पालोगे, परवरिश करोगे, उसकी तरबियत करोगे, उसकी निगहदाश्त करोगे, उसे अच्छी तालीम दोगे, उसे हया का सबक पढ़ाओगे, बच्ची बड़ी होने के बाद उसकी शादी करोगे। हुजूर ने फरमाया वो आदमी और मैं जन्नत में एक साथ रहेंगे। बेटी की तरबियत पे और बेटी की परवरिश पे हुजूर ने फरमाया मैं और वो आदमी जन्नत में एक साथ रहे। जो बहन का हिस्सा नहीं देगा क़यामत के मैदान में फालिज की शक्ल में आएगा, उसका आधा धड़ गिरा हुआ होगा। बाप के मरने के बाद बहन का हिस्सा खा ले, उसका इस्लाम में कोई हिस्सा नहीं, वो कल क़यामत के दिन आधा धड़ गिरा हुआ आएगा। लोग कहेंगे ये कौन आदमी है, फरिश्ते कहेंगे वो आदमी है जिसने बहन का हिस्सा दुनिया में खा लिया था। बहन का हिस्सा, माँ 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 के बारे में फरमाया उसके कदमों तले जन्नत है। खाला के बारे में फरमाया खाला का मर्तबा माँ के बराबर है। खाला का मर्तबा वो खाला जो माँ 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 की माँ के ज़रिए दुनिया में आई है, उसकी भी उसका भी एहतराम करो, उसकी भी इज्जत करो, बेटी की इज्जत करो, बहन की इज्जत करो। अपनी बीवी के बारे में फरमाया सबसे अच्छा आदमी वो है जो अपनी बीवी के साथ अच्छा सलूक करे। अपनी बच्चियों को समझाओ इस्लाम ने औरतों को जो हक दिया है वो दूसरे किसी मज़हब ने नहीं दिया, और इस्लाम जैसा सच्चा मज़हब दुनिया में कोई नहीं है। और फरमाया इस्लाम को छोड़ के दूसरा मज़हब इख्तियार करोगे तो अल्लाह तुम्हें दुनिया में भी जलील करेंगे और तुम्हें आखिरत में भी जलील करेंगे। खालिद बिन सईद वो जानते थे इस्लाम से बड़ी कोई नेमत नहीं है, तो उनका बाप उनको मारता था, सर में मारता था, और बाप मारते मारते थक गया तो बाप ने उनको कमरे में बंद कर दिया और 3 दिन तक खाना पीना नहीं दिया, पानी का एक कतरा नहीं दिया और लुकमे का एक निवाला नहीं दिया, 3 दिन तक कैद कर दिया। क्या गुजरती होगी खालिद बिन सईद के कलेजे पे और उनकी ज़िंदगी पे। दूसरा आदमी होता तो अपने बाप से कहता दरवाज़ा खोल दो, मैं तुम्हारी बात मान लूँगा। उनको हर तरह की तकलीफ़ दी गई, जिस्मानी तकलीफ़ दी गई, रूहानी तकलीफ़ दी गई, ग़िज़ाई तकलीफ़ दी गई। 3 दिन तक खाने को कुछ नहीं मिला। खालिद इब्ने सईद कमरे में बंद थे। 3 दिन गुजर गए, खालिद इब्ने सईद किसी तरह पीछे के रास्ते से भाग गए और हफ्सा की तरफ हिजरत करके चले गए। भूखे रहना पसंद किया लेकिन अपने ईमान का सौदा नहीं किया, ईमान को बेचा नहीं, ईमान को फरोख्त नहीं किया। खालिद इब्ने सईद भूखे हिजरत करके हफ्सा की तरफ चले गए, हफ्सा में रहे, बाद में मदीना मुनव्वरा पहुँचे और मदीना में ज़िंदगी गुजारने लगे। तो मेरे भाइयों, जिनको पता है ईमान बड़ी दौलत है, उनको दुनिया की लालचें दी गई लेकिन उन्होंने ईमान को नहीं छोड़ा। फिरौन की बांदी थी, फिरौन की बांदी फिरौन के महल में रहती थी, फिरौन का काम करती थी, फिरौन की बेटी की कंघी करती थी, मुसलमान हो गई। मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम को नबी मान लिया, अल्लाह को एक मान लिया। तकलीफ़ें दी गई फिरौन को, पता चला तो पहले लालच देने लगा, लालच देंगे 2 लाख की लालच देंगे। ईमान खरीदने के लिए लोग पहले लालच देंगे फिर तकलीफ देंगे। ये हर ज़माने में इस्लाम दुश्मन लोगों की साजिश रही है, हर ज़माने में। पहले लालच दिया जाता था, लोग रसूलुल्लाह के पास आए और कहने लगे अगर आप चाहो तो हम तुम्हें दौलत देंगे, पूरे अरब की दौलत तुम्हारे हवाले कर देंगे, आप चाहो तो खूबसूरत लड़की से तुम्हारी शादी कर देंगे। रसूलुल्लाह से फरमाया हम तुम्हें सरदार बना लेंगे,
हुज़ूर ने फरमाया तुम मेरे एक हाथ में सूरज और दूसरे हाथ में चांद ला के रख दो, ये नामुमकिन है, कोई नहीं कर सकता। हुज़ूर ने फरमाया अगर कर दो तुम तब भी मैं अपनी दावत को नहीं छोड़ सकता, तब भी मैं अपने रसूल होने के दावे को नहीं छोड़ सकता, तब भी मैं ईमान को नहीं छोड़ सकता, मैं ईमान की दावत को नहीं छोड़ सकता। हर ज़माने में पहले लालच दी जाती है, इस ज़माने भी लालच दी जा रही, मुस्लिम बच्चियों को, बच्चों को लालच दी जा रही, तुम रहो नाम के मुसलमान, रहो काम हमारा करो, हम तुम्हें घर बना के देंगे, हम तुम्हें पैसे देंगे, हम तुम्हें दौलत देंगे। याद रखो नौजवान दोस्तों, अगर किसी वक्त तुम्हें लालच दिया जाए तुम उनसे कहो हमारे पास सबसे बड़ी दौलत है, सबसे बड़ी दौलत है, दुनिया आखिरत की सबसे बड़ी दौलत है, हम अपनी उस दौलत का तुम्हारी दौलत के मुकाबले में सौदा नहीं कर सकते, हमारी दौलत के मुकाबले में तुम्हारी दौलत है किसी काम की नहीं है, हम सब कुछ दे सकते हैं ईमान नहीं दे सकते। अगर किसी वक्त लोग तुम्हें घेर लें और तुमसे कहा जाए कि तुम वो नारा लगाओ जो हम नारा तुमको लगाने को कह रहे हैं, तो तुम उनकी आंखों में आंखें डालो और यूं कहो मैं बिलाल का गुलाम हूं, मैं खुबैब का नाम लेवा हूं, मैं रसूलुल्लाह का उम्मती हूं, मैं खब्बाब का बेटा हूं, मैं अम्मार इब्न यासिर का भतीजा हूं। उन्होंने टुकड़े करना गवारा कर लिया लेकिन अपने ईमान का सौदा नहीं किया, मैं उनका नाम लेवा हूं, मैं क़यामत के मैदान में उनको क्या मुँह बताऊँगा, तुम मेरे जिस्म के टुकड़े कर दो लेकिन मैं अल्लाह के अलावा दूसरे को शरीक नहीं ठहराऊँगा। उनकी आंखों में आंखें डाल के बोलो, सीना तान के बोलो, मोमिन डरता नहीं है, मोमिन किसी से नहीं डरता अल्लाह के अलावा, मोमिन सबसे ज़्यादा ईमान को अजीज रखता है। फिरौन की बांदी, उसको लालच दी गई, कहा गया तुम्हें दौलत दी जाएगी, तुम्हें पैसा दिया जाएगा, तुम्हें सोना चांदी दिया जाएगा, तो उस बांदी ने कहा सब कुछ दे दे लेकिन मैं ईमान नहीं दे सकती। फिरौन ने उसकी बच्चियों के साथ उसे जलते तेल में डाल दिया, खवलते हुए तेल में डाल दिया, बच्चियों समेत तेल में डाला, उसने अपने बच्चियों को जलना गवारा किया, खुद तेल में जलना गवारा किया, लेकिन मेरे भाइयों अपने ईमान को नहीं छोड़ा, ईमान का सौदा नहीं किया। उनके नज़दीक ईमान की कीमत जानते थे, ईमान सबसे बड़ी दौलत है, ईमान से बड़ी कोई दौलत नहीं। फिरौन की बीवी मलेका आसिया, जिसका अल्लाह ताला ने कुरान में जिक्र किया, कुरान में जिक्र किया, अल्लाह ताला ने कुरान में आसिया का जिक्र किया है, अल्लाह ताला ने फरमाया व मरातु फिरौन, फिरौन की बीवी को याद करो, फिरौन की बीवी मुसलमान हुई, फिरौन अपने आप को रब कहता था और यूँ कहता था अना रब्बुकुम मलावला, मैं तुम्हारा बड़ा रब हूँ। फिरौन की बीवी आसिया ने इस्लाम कबूल किया, मूसा अलैहिस्सलाम को नबी तस्लीम किया, फिरौन को पता चला, कहने लगा फिरौन याद रखो तुम मलिका हो, मैं तुम्हें सब कुछ दे दूँगा, तुम्हें सब कुछ दे दूँगा, मैं तुम्हारा हो जाऊँगा, तुम्हारे खातिर दूसरी की औरतों को तलाक दे दूँगा, तुम्हारे साथ ज़िंदगी गुजारूँगा, लेकिन तुम ईमान को छोड़ दो। आसिया ने कहा नहीं छोड़ सकती, तो आसिया को पहले कैद में डाल दिया गया, जिसके पैरों तले मखमल बिछता था, जिसने अच्छी ज़िंदगी गुजारी, जिसके अतराफ में नौकरानियाँ रहती थी, उसको कैद में डाल दिया गया, जिसके पैर में ज़िंदगी भर में कभी काटा नहीं छुपा उसे सलाखों के पीछे डाल दिया गया। आसिया मुस्कुराती थी, फिरौन कहता था तुम्हें तकलीफ़ दी जा रही तुम मुस्कुरा रही हो, तो आसिया कहती थी ये थोड़े दिन की तकलीफ़ ख़त्म हो जाएगी, इसके बदले अल्लाह मुझे हमेशा की राहत अता फरमाएंगे। हज़रत आसिया को जेल से निकाला गया, कोड़े मारे गए, भरे दरबार में कोड़े मारे गए, हज़रत आसिया हंसती थी और कहती थी ये कोड़े मुझे अल्लाह के करीब कर रहे हैं। फिर हज़रत आसिया को ज़मीन पर लिटाया गया, उनके पैरों में और हाथों में मेखें गाड़ दी गई, फिरौन ने सबसे पहले सूली दिया, फिरौन ने दुनिया में सबसे पहले सूली का इजाद करने वाला फिरौन है। हज़रत आसिया को ज़मीन पर लिटाया गया, जिंदी है हज़रत आसिया, उनके हाथों में कील मार दी गई, कितनी तकलीफ़ होती होगी, कील मार दी गई। फिरौन ने कहा अभी जान बाकी है, इस्लाम छोड़ दे, मूसा को छोड़ दे। हज़रत आसिया ने कहा नहीं छोड़ सकती, कील मार दी गई। उसके बाद हज़रत आसिया के लिए पहाड़ पे लोगों को चढ़ाया गया और वहाँ से पत्थर उनके जिस्म पे फेंका गया, पत्थर पहाड़ से बड़ा पत्थर, वजनी पत्थर उनके जिस्म पे फेंका गया। हज़रत आसिया ने दुआ किया और यूँ कहा रब्बी बिनली इंदक बैतन फिल जन्ना वनजिनी मिन फिरौन वअमली वनजिनी मिनल कौमिज़ ज़ालिमीन। या अल्लाह ये फिरौन जुल्म कर रहा है, या अल्लाह मैंने इस्लाम को नहीं छोड़ा, अब मेरे जिस्म पर पत्थर बरसाए जाएंगे और एक एक चोटी और बड़ा पत्थर मेरे जिस्म पर डाला जाएगा, या अल्लाह मेरे मुझे तेरे करीम घर अता फरमा और जालिम से नजात अता फरमा। अल्लाह ने आसमान के फरिश्तों से कहा आसमान के दरवाजे खोल दो और जन्नत के दरवाजे खोलो। आसिया ने जन्नत को देखा,
फिर आसिया की जान चली गई और वो पत्थर बेजान जिस्म पे पड़ा हजरत आसिया का। आसिया को पता था ईमान से बड़ी कोई दौलत नहीं, इसलिए हजरत आसिया ने जान देना गवारा किया मगर ईमान देना गवारा नहीं किया। हजरत खुबैब रदी अल्लाह तआला अन्हु, मैं आपको कितने वाकियात सुनाऊँ इस्लाम की तारीख के, कितने वाकियात सुनाऊँ जिन्होंने अपनी जान दे दी, इस्लाम नहीं दिया, ईमान नहीं दिया, कलमे से हाथ नहीं धो बैठे। हजरत खुबैब काफिर मारे गए थे बदर में, तो काफिरों ने हजरत खुबैब को पकड़ा, मक्का ले आए, मक्का में कैदी बना के रखा। एक दिन तनीम में ले गए, तनीम में जिन लोगों ने उमरा किया हज किया वो जानते हैं मस्जिद आयशा, वहाँ से लोग उमरे के हराम बांधते, ये हरम के बाहर है मस्जिद आयशा, असल में उस इलाके को तनीम कहा जाता है। हजरत खुबैब को वहाँ लाया गया और हजरत खुबैब से पूछा गया तुम्हारी कोई आखिरी ख्वाहिश है, तो हजरत खुबैब ने कहा मैं दो रकात नमाज पढ़ना चाहता हूँ, दो रकात नमाज पढ़ने लगे। उलमा ने लिखा है कत्ल से पहले, मुसलमानों के कत्ल से पहले दो रकात नमाज पढ़ने की सुन्नत हजरत खुबैब ने ईजाद किया, इससे पहले किसी ने दो रकात नमाज नहीं पढ़ा था कत्ल होने से पहले, हजरत खुबैब ने नमाज पढ़ा और नमाज को लंबी नहीं किया। फरमाने लगे तुम ये समझने लगोगे मैं मौत के डर से नमाज लंबी करने लगा हूँ, इसलिए मैंने नमाज हल्की नमाज अदा किया, थोड़ी नमाज अदा किया, जल्दी में नमाज पढ़ लिया, अगर डर नहीं होता तुम्हारे कहने का तो मैं नमाज को लंबी कर देता। हजरत खुबैब से पूछा गया आखिरी ख्वाहिश क्या है, कहा कोई ख्वाहिश नहीं, जान दे देने तैयार हूँ। कहा तुम इस्लाम छोड़ दो हम तुम्हें छोड़ देंगे। हजरत खुबैब ने कहा मैं सब कुछ छोड़ सकता हूँ, इस्लाम नहीं छोड़ सकता। हजरत खुबैब को सूली पर लटकाया गया, उनके बदन पर तीर बरसाए गए, हजरत खुबैब के बदन पर सब कुछ गवारा किया, इस्लाम छोड़ना गवारा नहीं किया। मेरे भाइयों ये बात अपने दिलों में बिठाओ, अपनी बच्चियों को बताओ, अपनी बहनों को बताओ, अपनी बीवियों को बताओ, घर के औरतों की बताओ, घर के औरतों को बताओ, सबसे बड़ी दौलत ईमान है, ईमान से बड़ी कोई दौलत नहीं है। आज घरों में इस्लामी तालीमात नहीं होने की वजह से, इस्लाम की अहमियत का अंदाज़ा नहीं होने की वजह से, ईमान के बारे में पता नहीं चलने की वजह से कि ईमान कितनी बड़ी दौलत है, बहुत तेज़ी से बच्चियाँ मुर्तद हो रही, बहुत फिक्र की बात है। दुआ कीजिए अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमा दे। बकिया बात इंशाल्लाह अगली जुमा में होगी, अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए। जो हजरात सुन्नतों से फारिग नहीं हुए उनसे गुजारिश है वो सुन्नतों से फारिग हो जाए।